हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। उमाकांत आयुर्वेद में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बहुत बढ़िया फार्मूला लेके आए हैं जो अपनी डायरी से दे रहे हैं। कुछ लोगों को सर्दी जुकाम बराबर बना रहता है या बार बार होता रहता है, जिससे आदमी परेशान रहता है। दवा अंग्रेजी खा खा करके बिल्कुल परेशान रहता है। इस बारे में एक बहुत बेजोड़ फार्मूला लेके आए हैं जिसको आपको दे रहे हैं। ये बना कर रखे भी हैं जिसको आप लाभ उठाइए। पुरानी से पुरानी खांसी, सर्दी, जुकाम जिस भाई बहन का ठीक न हो रहा है, स्नोफिल बढ़ जाने के कारण बहुत से लोग परेशान रहते हैं। सर्दी जुकाम, थोड़ा गर्म ठंडा मौसम, थोड़ा गर्म ठंडा पानी पी लेने से तुरंत सर्दी लग जाना, ये आदि समस्या कभी कभी किसी को परेशान करती है, किसी को बराबर परेशान करती है। ये परेशानी जिसको लग जाती है वो जल्दी ठीक होने का नाम नहीं लेती है। अंग्रेजी दवा जब तक आदमी खाता है जब तक आराम रहता है, फिर जब छोड़ देता है फिर तुरंत हो जाती है। ऐसी जब समस्या होती है तो एक बार आयुर्वेद को आजमाना चाहिए। आयुर्वेद का फार्मूला यूज करके और ठीक हो जाना चाहिए। कभी कभी जब खून टेस्ट कराते हैं, ब्लड टेस्ट कराते हैं तो स्नोफिल बढ़ा मिलता है। उसमें भी इस औषधि का रामबाण की तरह काम करता है। ये आयुर्वेदिक फार्मूला क्या है आपको हम बता रहे हैं। ये सीतोपलाद चूर्ण जो मार्केट में भी मिल जाता है आसानी से और घर पे भी बना सकते हैं। इसी का फार्मूला आज हम अपनी डायरी से देने जा रहे हैं। यह 2 प्रकार का सीतोपलाद चूर्ण आता है। एक सीतोपलाद चूर्ण होता है और दूसरा सीतोपलाद फोर्ट होता है। सीतोपलाद फोर्ट बहुत कम मार्केट में मिलता है। इसका भी फार्मूला हम आपको बता देते हैं जिसको आप आसानी से बना सकते हैं। तो इस फार्मूले को कलम कापी उठा करके और आप नोट कर लीजिए और इसको बनाइए और लाभ भी उठाइए। इसमें पहला सामान है दालचीनी। दालचीनी 10 ग्राम लेना है। छोटी पीपल जिसको मगा भी बोलते हैं 40 ग्राम लेना है। बंसलोचन 80 ग्राम लेना है। मिश्री 160 ग्राम। ये सब कूट पीस करके और महीन कर लें। महीन करने के बाद रख लें। ये देखिए खांसी, दमा, कफ, जमा हुआ कफ सब में काम करता है। शरीर को इम्यूनिटी भी बढ़ाता है। बार बार जैसे सर्दी जुकाम नहीं होता है तो इसको बनाएं। दूसरा सीतोपलादी फोर्ट जो होता है उसके बारे में भी इसी वीडियो में बता दे रहे हैं। इसको भी नोट कर लें, ये बहुत काम आएगा। इसमें सीतोपलादी फोर्ट चूर्ण जो है, दालचीनी 10 ग्राम लेना है। छोटी इलायची 20 ग्राम लेना है। छोटी पीपल 40 ग्राम। मुलेठी 40 ग्राम। बनफसा के फूल 40 ग्राम लेना है। गांव जमा जिसको गांव जमा भी कहते हैं, इसको 40 ग्राम लेना है। तालिस पत्तर 40 ग्राम लेना है। बंसलोचन 80 ग्राम। मिश्री 160 ग्राम। इस सबको कूट पीस करके रख लें और इसका खुराक बता दें। आधा चम्मच शहद के साथ लेकर के सुबह शाम चाटना है। दिन में 2 ही बार चाटने से काफ़ी आराम हो जाता है। जब भी इसको बनाएं, इसको एयर टाइट डब्बे में रख लें और रखने के बाद इसको इस्तेमाल
करना शुरू करें। ये 2-4 दिन में ही आपको आराम होना शुरू कर देता है और मात्र कुछ दिन लेने से बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाता है। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने से आपके यहाँ वीडियो तुरंत मिलेगी। बेल का घंटी भी दबाएं। धन्यवाद।